बॉक्स आया भाई ठीक होने, टाटा स्काई, और प्रॉब्लम है इसमें साउंड नहीं आ रहा। तो ओपन करते हैं बॉक्स को, और बहुत सारे लोगों के पास में ये जो स्क्रू है इसे खोलने के लिए सिस्टम बनाना पड़ता है। देखो जैसे कि मैंने ये बनाया है, पेचकस के आगे एक मोबाइल की ये काट के लगाई है, और फिलिप्स का पेचकस लगता है इसमें, इसको बोलते हैं फिलिप्स। इस टाइप का स्क्रू ड्राइवर ये देखो वेल्डिंग करवा के इस टाइप का बनवा रखा है। तो बॉक्स ओपन करते हैं भाई, और ओपन करने के बाद देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। साउंड प्रॉब्लम है, फिलहाल साउंड नहीं आ रही है। कर लिया बॉक्स ओपन, और आप देख रहे होंगे इसमें कुछ शैतान लोग घूम रहे हैं, असामाजिक तत्व बोल लो इनको आप। ये जो घूम रहे हैं तो इनको यार, मेरे को तो देखो डर लगता है इनसे। ये देखो ठीक है, ये घुस जाते हैं इनकी टीच वगैरह में। मेरे को तो यार इनसे बहुत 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 डर लगता है। मैं पसंद नहीं करता इनको, कॉकरोचों वगैरह को। तो एक अजीब सी मन में घिन सी आती है इन्हें देख के। चलो तो वीडियो की तरफ आते हैं। हंसी मजाक तो हो ही चुका है थोड़ा बहुत, और देखते हैं भाई इसकी प्रॉब्लम। आप देख पा रहे होंगे ये यहाँ पे देखो क्या हाल कर रखा है कॉकरोचों ने। एक कॉकरोच अपनी जो लाइट भी यहाँ से अपनी लेंस लगा के देख रहा है। यार इसको झाड़ लेता हूँ यार मैं, ये तो निकल के भी ना भागेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे ये कॉकरोचों ने यहाँ से गंदा किया हुआ इसको। तो सबसे पहले ना भाई ये एरिया, ये जो एरिया है ये वाला, यहाँ से हमारी जो साउंड की आप देख रहे होंगे, यहाँ से दोनों ये साउंड से रिलेटेड एरिया है, यहीं से ये साउंड का पूरा प्रोसीजर होता है यहाँ पे। तो इसको क्लीन करते हैं सबसे पहले तो हम, जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बताता हूँ आपको कि बॉक्स क्लीन कर लेने चाहिए सबसे पहले। तो हम करेंगे क्या इसमें क्लीन करने के लिए, हल्का सा थिनर यूज करके देख लेंगे पहले तो, अगर अच्छे से क्लीन होता है। तो ये एक थिनर की शीशी है, और बस 10 रुपये की आती है बाज़ार से। तो ये डाल लिया मैंने। उसके बाद कोलगेट वाले ब्रश से साफ कर लेंगे। और भाई कहीं से वीडियो कट हो जाए थोड़ी बहुत तो प्रॉब्लम में ना आना, क्योंकि यार मेरे पास ना मोबाइल का स्टैंड नहीं है जिससे मैं वीडियो बनाता हूँ। तो एक हाथ से ब्रूस पकड़ना और एक हाथ से मोबाइल पकड़ना संभव तो है नहीं। तो चलो मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ, उसके बाद बताता हूँ प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई। इस टाइप से आपको क्लीन कर लेना है। अभी तो काफ़ी डस्ट है इसमें, तो क्लीन कर लेता हूँ मैं इसको पहले। इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड टॉपिक पर अब मेरी वीडियो अपलोड होती रहेंगी। अगर आपको इंटरेस्ट है इस फील्ड में, आपको अच्छी लगती है ऐसी वीडियो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और हाँ, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। तो कर लिया है भाई क्लीन, जैसे आप देख पा रहे होंगे। मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ कैमरे को। मॉइस्चर तो पूरी तरह से साफ नहीं हुआ, लेकिन थोड़ा सा क्लीन तो हो ही गया है। थोड़ा सा इसको सुखा लेते हैं हल्का सा, और उसके बाद चला के देखते हैं वॉइस की प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई। टाटा स्काई बॉक्स में अगर साउंड की प्रॉब्लम हो तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ से जो ये हमारी जो ये 1 और 2 लेफ्ट राइट जो है, यहाँ से ये इनके कनेक्शन आईसी पे आ रहे हैं, और जो ट्रैक आईसी पे आ रहे हैं वो ही आईसी हमारे जो सिग्नल हैं उनको वो इसमें चेंज करती है। तो अगर कोई प्रॉब्लम ऐसी आए और आपकी ये एरिया क्लीन भी हो तो ये वाली आईसी ख़राब होने के चांस होते हैं। आप इस आईसी को चेंज करके, ये जो आईसी लगी है इसको चेंज करके आप अपनी साउंड की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो।
तो अभी हम चेक कर लेते हैं कि आईसी ख़राब है या फिर इसका वॉश करने से ही हमारी ऑडियो आ गई है। ये हम देख लेते हैं अभी। तो अभी हम चेक कर लेते हैं इस पे ये ऑडियो आ चुकी है या नहीं। आईसी जैसे कि आपने देख लिया होगा क्लीन कर ली है, और ये जो ट्रैक है इसके आईसी के बीच की पिनों के, आप एक सुई की मदद से उसको बीच से भी क्लीन कर सकते हो जैसे मैंने किया है। तो चेक कर लेते हैं हम बॉक्स को। तो कर लिया क्लीन बॉक्स। आप देख लो पहले जो आईसी की आप हालत देख रहे थे, ये जो साउंड सेक्शन है इसका, और अब देख लो आप कितना क्लीन हो चुका है बॉक्स। तो चलो लगा के देखते हैं इसको, प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई। ये हम इसमें एडोप्टर की लीड लगा देते हैं। ग्रीन लाइट, ये तो पहले भी होता था इसमें, लेकिन अभी देखते हैं साउंड की प्रॉब्लम इसकी सोल्व हुई नहीं हुई। प्रॉब्लम थी कि बस साउंड ही नहीं आता था, बाकी सब कुछ ओके था इस सेट में। और हमने किया है ये आईसी क्लीन। ये जो आप देख पा रहे होंगे इस पर जंग लगा हुआ था, काफ़ी मॉइस्चर बहुत ज़्यादा था। अपना एलईडी ऑन कर लेते हैं। काम करते करते शायद एलईडी भी बंद हो गया था। नाइस। आप देख पा रहे होंगे, सुन पा रहे होंगे, आवाज आ चुकी है बॉक्स की। तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। ये आईसी क्लीन करने के बाद, आईसी का मैंने पूरा बोर्ड ही अच्छे से पानी में धो के और इसको दिया मैंने रात भर का वक्त। कल इसको धोया था और आज मैं सुबह मॉर्निंग में इसको सेट करके स्टार्ट किया है। तो वीडियो अच्छी लगे तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना वीडियो को।